आपको शीशों की आवाज़ों पे कैसा है कि कारी ज़र्ब लगने से तो पत्थर बोल पड़ते हैं और वो बोले या ना बोले जब हमें मिलते हैं वो रामिश। वो बोले या ना बोले जब हमें मिलते हैं वो रामिश, हमारे हैं वो हम तो ये समझकर बोल पड़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। वो बोले या ना बोले जब हमें मिलते हैं वो रामिश, हमारे हैं वो हम तो ये समझकर बोल पड़ते हैं। और दोस्तों तरन्नुम से दो चार शेर। मैं जब गुजरे हुए बचपन के मंजर याद करता हूँ। शुक्रिया। मैं जब गुजरे हुए बचपन के मंजर याद करता हूँ।